ये किस्सा है एक ऐसे सादा दिल मौलवी का जिसने नीयत साफ रखी, नीयत नेक रखी और बदले में मिली उसे सिर्फ जिल्लत, तमाशा और बेइज्जती। शादी का दिन था, दिल में ख्वाब था और वो सफर पर निकला, मगर रास्ते में एक चालाक मिरासी उसकी जिंदगी में दाखिल हुआ। बस फिर क्या था, एक लिबास बदला और पूरी दुनिया का रवैया बदल गया। इज्जत किसी और को मिली और मौलवी अपने ही ससुराल में नौकर बनकर रह गया। मगर बात सिर्फ यहीं नहीं रुकी। न मौलवी ने हार मानी, न मिरासी ने बाज आने दिया। सुबह की धूप एक मिट्टी के सहन पर पड़ रही थी। मौलवी अपने सहन में चारपाई पर बैठा, सफेद कुर्ता शलवार पहने, अपनी दाढ़ी में कंघी कर रहा था। दिल में हल्की सी धड़कन, आंखों में शर्म। मां चुपके से उसके सर पर रोगन डालती है। मौलवी दिल में, आज मेरी नई जिंदगी शुरू होने वाली है, खुदा करे सब खैरियत से हो। मौलवी अपना छोटा सा थैला उठाता है, कांधे पर सफेद रुमाल रखता है और घर की दहलीज पर रखे कुरान को चूमकर सफर पर निकलता है। मां आंखों में नमी लिए दरवाजे के पीछे छुपी होती है। मां दिल में, मेरा बेटा अब किसी और का होने जा रहा है, रब खैर करे। मौलवी कच्ची पगडंडी पर पैदल चल रहा है। इर्द गिर्द हिरे खेत, परिंदों की चहचहाहट, दिल में उम्मीद। अचानक एक दौर से आवाज आती है, कोई हंसता जा रहा है, बांसुरी बजा रहा है। मौलवी चुनकते हुए, ये कौन है? सामने से एक चालाक हंसते हुए मिरासी का दाखला। सर पर पुरानी पगड़ी, बदन पर धोती, कमीज पर धूबे, हाथ में एक पुराना डंडा, आंखों में शरारत, जबान पर तंज। मिरासी, ओ मौलवी साहिब, किधर की राह है? दुल्हन लेने जा रहे हो? अकेले? मौलवी मुस्कुरा देता है, अकेला सफर का मजा नहीं, आओ तुम भी साथ चलो। मिरासी एकदम चौंकना हो जाता है, लेकिन अंदर ही अंदर चालाकी से खुश होता है। मिरासी दिल में, बस मौलवी जी, आज से खेल शुरू हुआ। दोनों साथ साथ चलते जा रहे हैं। मौलवी मुरव्वत से बात करता है, मिरासी बातों में गहरी चालाकी भरता है। हंसी, किस्से, गांव के तज़किरे। मौलवी दिल में, कितना जिंदा दिल इंसान है, सफर आसान हो गया। मौलवी और मिरासी एक ऊंची जगह खड़े हैं। सामने दूर मौलवी का ससुराल नजर आता है। सब्ज खेत, कच्चे मकानात, धूप से चमकते छतें। मिरासी मौलवी के कंधे पर हाथ रखता है और मुस्कुराकर बोलता है, मौलवी जी, पत का खाया कोई नहीं देखता, मगर कपड़ा सब देखते हैं। हैरानी से, क्या मतलब? मिरासी अपनी बातों का जाल फेंकता है। लोग लिबास से इज्जत देते हैं, मैं तेरा दोस्त हूं, मगर मेरी हालत देखकर तेरी नाक कट जाएगी। मौलवी उलझन में मुब्तला, एक तरफ दोस्त, दूसरी तरफ इज्जत। मौलवी दिल में, कहीं ये सच तो नहीं कि दुनिया जाहिर देखती है, एक दरख्त की छांव तले दोनों कपड़े बदलते हैं। मिरासी मौलवी की साफ पगड़ी सर पर बांधता है और मौलवी मिरासी के मट्टी ज़दा कपड़े पहनता है। मौलवी का चेहरा शर्मिंदगी से झुका हुआ और मिरासी आईना देखकर मुस्कुरा रहा होता है। दिल में, अब देख मौलवी जी, इज्जत कैसे छनती है। गांव के घर के बाहर सब मौलवी का इस्तकबाल करते हैं। सास, ससुर, सालियां, ससुराल की औरतें, मगर वो मिरासी को गले लगाते हैं और मौलवी को नजरअंदाज कर देते हैं। मौलवी का दिल एक लम्हे को लरस जाता है। दिल में, ये क्या, मुझे कोई पहचान क्यों नहीं रहा? मिरासी चारपाई पर अकड़ कर बैठा होता है, हाथ में कहुआ। सास उसके पांव दबा रही है, सालियां पंखा झल रही हैं। मौलवी दीवार के साथ जमीन पर बैठा पानी पीता है, आंखों में नमी मगर जबान खामोश। कपड़ों ने आज मेरी असल को छुपा दिया। मौलवी गली से गुजरता है तो बच्चे उसे पत्थर मारते हैं। अरे नौकर! वो रुक कर सबको देखता है। दिल अंदर से टूट चुका है, मगर आंखें कुछ और बोल रही हैं। शायद ये वो लम्हा है
जहां मौलवी के अंदर इंतकाम की पहली चिंगारी पैदा होती है। वक्त आने दो, मैं भी पहचाना जाऊंगा। मौलवी को घर वालों ने बकरियां चराने के लिए भेज दिया है। वो सख्त धूप में खेत के किनारे बैठा है। बकरियां इधर उधर भाग रही हैं और मौलवी उन्हें पकड़ने में हाँफता है। मौलवी खुद से, जिस दिन दुल्हन को लेने आया हूं उस दिन नौकरी बना दिया मुझे। मौलवी थक कर एक दरख्त के नीचे बैठता है, आंखें बंद करता है और विर्द शुरू करता है। चंद लम्हों बाद वो बकरियों पर भौंक मारता है और कहता है, जुड़ जाओ तुम। तमाम बकरियां खुद ब खुद एक जगह जमा हो जाती हैं और सीधी खड़ी हो जाती हैं। मौलवी दिल में, अब कुछ और भी आजमाना होगा। मौलवी बकरियों के साथ वापस आता है। गांव में सूरज गुरूब हो रहा है, मगर उसके चेहरे पर कुछ बदला हुआ है। एक खामोश अज़्म, एक दबे इंतकाम की झलक। मौलवी दिल में, आज रात तुम्हारा इम्तिहान होगा मेरसी। मौलवी की बीवी हाथों में सजी हुई खेर की प्लेट लिए मेरसी के सामने आती है, जो चारपाई पर अकड़ कर बैठा होता है। मौलवी पस मंज़र में दरवाजे पर खड़ा ये मंजर देख रहा होता है। मौलवी दिल में, अब बर्दाश्त नहीं होता, अब अमल की बारी है। जैसे ही मेरसी प्लेट पकड़ने लगता है, मौलवी आहिस्ता से विर्द करता है, जुड़ जाओ तुम, और मेरसी और दुल्हन के हाथ प्लेट से चिपक जाते हैं। वो दोनों चीखते हैं, हाथ खींचते हैं मगर बेसुध। शोर में सास भागती आती है। सास घबराकर, ये क्या हो रहा है? जैसे ही वो प्लेट को हाथ लगाती है, मौलवी जुड़ जाओ तुम, और वो भी जुड़ जाती है। सास की चीख सुनकर सुसराता है। जैसे ही वो प्लेट को हाथ लगाता है, मौलवी तीसरी बार, जुड़ जाओ तुम। अब सब प्लेट से चिपक चुके हैं। हंसी मजाक, इज्जत, सारा दबदबा अब खामोशी और शर्मिंदगी में बदल चुका है। मौलवी के चेहरे पर इत्मीनान, आंखों में दर्द, मगर दिल में सुकून। मौलवी दिल में, चुप रहने से कुछ नहीं होता, कभी कभी हक जताना पड़ता है। घर का सहन गूंज रहा है, सबके हाथ प्लेट से जुड़े हुए हैं। बीवी चीख रही है, सास दिहाई दे रही है, ससुर जोर लगा रहा है और मिरासी शर्मिंदगी से नजरें झुकाए साकित है। सास रोते हुए, क्या किसी ने कुछ खा पिलाया है? क्यों हम इस प्लेट से चिपक गए? मौलवी दरवाजे के करीब दीवार से टेक लगाकर खड़ा है। उसकी आंखों में आंसू भी हैं, इंतकाम का दर्द भी। वो सबको तड़पता देख रहा है, लेकिन अंदर की आग अब ठंडी हो रही है। मौलवी दिल में, मेरी इज्जत गई थी, अब उनकी समझ वापस आई है। मौलवी आहिस्ता से आंखें बंद करता है, विर्द पढ़ता है और कहता है, खुल जाओ तुम। एक झमाके की तरह सबके हाथ आजाद हो जाते हैं। सब लोग जमीन पर गिरते हैं, हाँपते हैं, आंखों में शर्मिंदगी और हैरत। ससुर आहिस्ता से, ये क्या था? मौलवी की बीवी खेर की प्लेट जमीन पर फेंक देती है और ज़ारो कतार रोते हुए कमरे में भाग जाती है। वो दरवाजा बंद कर लेती है और उसके घूंघट के पीछे शर्मिंदगी बह रही होती है। बीवी दिल में, मैंने अपने शौहर को ही नहीं पहचाना। सारे घर वाले खामोश, नजरें झुकी हुई। मिरासी चारपाई के पास खड़ा, हाथ जोड़े, दिल शिकस्ता। आवाज कपकपाती है मिरासी, मैं मिरासी हूं, असली जवाए मौलवी है। मैंने धोखा दिया। ससुर धीमी आवाज में, हमने अपने ही जवाए को ठुकरा दिया। मौलवी चुपचाप आगे बढ़ता है, मिरासी के कंधे पर हाथ रखता है। एक लम्हे की खामोशी, फिर आहिस्ता से कहता है, मौलवी मैंने तुम्हें सजा दी ताकि तुम सबक सीखो, मगर मैं तुम्हारे जैसे न बनूंगा। जाओ, तुम्हें मुआफ किया। सब घुटनों के बल बैठ जाते हैं। सास, ससुर, सालियां, आंखों में पशीमानी, दिल में निदामत। गर्मियों की रात, सहन में चारपाइयां बिछी हैं।
सब थके हुए ससुराली गहरी नींद में है। मिरासी करवटें बदल रहा है, दिल में छुप सी है। मुझे यूं जलील कर दिया मिरासी, दिल में। मौलवी ने इज्जत का जनाजा निकाला, अब मेरी बारी है। मिरासी आहिस्ता से उठता है, मौलवी की चारपाई के करीब आता है और उसे जगाता है। मौलवी चूम कर उठता है। मिरासी झूठी मुरुव्वत से, मौलवी जी, हाजत लगी है, साथ चलो, बाहर जाना है। दोनों खेतों की तरफ निकलते हैं। गांव नीम में डूबा है, हवा में खनकी, मगर मिरासी के दिमाग में शरारत के जकड़ चल रहे हैं। मौलवी चुपचाप, काश तू सच में शर्मिंदा होता। खेत में पहुंचकर मिरासी फारिग होता है। सफाई का मसला आता है। मौलवी एक कट्टे हुए दरख्त की तरफ इशारा करता है। मौलवी, इस पर बैठ जा, पीठ रगड़ ले, सब साफ हो जाएगा। मिरासी नासमझी से बैठ जाता है। मौलवी आहिस्ता से, जुड़ जाओ तुम। मिरासी जैसे ही उठता है, दरख्त का तना उसकी पीठ के साथ जुड़ चुका होता है। वो चीखता है, गिरता है, उठता है, मगर तना उसके साथ साथ चलता है। वो गांव की तरफ दौड़ता है, दरवाजों, दीवारों से टकराता है। मिरासी, या अल्लाह, ये क्या हो गया? पूरा गांव जाग जाता है। मर्द, औरतें, बच्चे सब हंस रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं। मिरासी की हालत देखकर कह कहे गूंज रहे हैं और औरतें छतों से चादरों में लिपटी देख रही हैं। गांव वाले, यही वो दामाद है ना, अब बनेगा मजाक। रात के आखिरी पहर मौलवी को प्यास लगती है। वो मरासी को जगाता है कि पानी ला दे। मरासी खुश हो जाता है, यही तो मौका है। वो मिट्टी के घड़े से पानी निकालता है और साथ पड़े साबुन को उसमें अच्छी तरह घोल देता है। मरासी दिल में, अब तू भी हंस ले जरा। मौलवी बगैर सोचे समझे 3-4 घूंट पी जाता है। मरासी दूर खड़ा देख रहा है। कुछ देर बाद मौलवी के पेट में मरोड़ उठते हैं, चेहरा पीला पड़ता है और वो तकलीफ से बुलबुलाता है। मौलवी बेचैनी से, अफ खुदाया, ये क्या हो रहा है मेरे साथ? मौलवी जल्दी से कहता है, जल्दी कुछ करो। मरासी फौरन घड़े को खाली करता है और मौलवी को कहता है, बस अब इसी पे बैठ जाओ और जो होना है हो जाने दो। मौलवी का चेहरा बेबरासे की तस्वीर बन चुका होता है। मौलवी फारिग होने के बाद पूछता है, अब इस मटके का क्या करूं? मरासी कहता है, सर पे रखो, गांव से बाहर फेंक आओ। मौलवी बेइज्जती के खौफ से फौरन अमल करता है और मटका सर पर रखकर अंधेरे में निकल जाता है। मौलवी दिल में, बस किसी को खबर ना हो, खुदा इज्जत बचा ले। मरासी चीखकर सब घर वालों को जगाता है, तुम्हारा दामाद तो रात में बेटी को छोड़कर भाग रहा है। सब हड़बड़ाकर मौलवी के पीछे भागते हैं। जैसे ही वो मौलवी को पकड़ते हैं, मटका गिरकर जोर से फटता है और अंदर की गंदगी सब पर छींट देती है। सुसर चलाते हुए, अस्तगफिरुल्लाह, ये क्या? सूरज निकल रहा है। सबके चेहरे गंदे, कपड़े खराब, इज्जत रोंदी हुई। मौलवी गुंग सा खड़ा है और सबकी नजरें उसी पर जमी हुई हैं। दुल्हन पर्दे में छुप गई है। मरासी छत पर खड़ा सब मंजर देख रहा है, इस बार फतेहमंद। मौलवी दिल में, कल जो तमाशा मिरासी का था, आज वो मेरे साथ हो गया। मौलवी, उसकी नई नवीली दुल्हन और मिरासी खामोशी से गांव से बाहर निकलते हैं। किसी के चेहरे पर खुशी नहीं, ना ही कोई बातचीत हो रही है, सिर्फ खाली सड़क और दिलों में थकन। मौलवी दिल में, ये वो सफर नहीं था जिसका ख्वाब मैंने देखा था। रास्ते में मौलवी रुकता है, आंखों में आंसू लिए मिरासी की तरफ मुड़ता है और हाथ जोड़कर कहता है, मौलवी, बस कर, खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दे। मेरी तौबा, मेरे बाप दादा की भी तौबा कि कभी मिरासी पर भरोसा करूं।
मौलवी की दुल्हन सर पर घूंघट डाले किन उंगलियों से मौलवी को देखती है। ना कोई शिकायत, ना शिकवा, सिर्फ एक औरत की खामोश शर्मिंदगी और अंदर का टूटा हुआ ख्वाब। दुल्हन, ये सफ़र शादी का था मगर बन गया शर्म का। मेरासी कुछ नहीं कहता, सिर्फ हंसता है जैसे सब कुछ एक खेल हो। वो चुपचाप एक मोड़ पर रुक जाता है और कहता है, मेरासी, हर किसी का अपना अपना तरीका है जीने का। तू नेक था, मैं शातिर, अब बराबर हो गए। मौलवी और दुल्हन अपने गांव में दाखिल होते हैं। दरवाजे पर माँ खड़ी है, आंखों में सवाल। मौलवी नजरें चुराता है। दुल्हन माँ के कदमों में बैठ जाती है। शायद सब कुछ खत्म नहीं हुआ, शायद कहानी का असल आगाज अब है। मौलवी घर के सहन में बैठा है। एक बच्चा पास आता है और कहता है, बच्चा, चाचा जी, आपके साथ ऐसा क्यों हुआ? मौलवी मुस्कुराकर कहता है, बेटा, नेकी काफी नहीं। जब तक अकल न हो, नेकी मजाक बन जाती है। और किसी मेरासी पे कभी भरोसा न करना।